चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन है, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ, दबा दो जल्दी। यहाँ पे आप इससे संतुष्ट हैं? इस कॉलेज में आगे रोजगार मिले से? बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं है। क्यों नहीं संतुष्ट है भैया? जो बताया गया था कि 25 कंपनियां यहाँ पर आई। हाँ ये देखिए, ये बच्चे को ये चाय पिला रहे हैं। बच्चे को इस्तेमाल किया जा रहा है। हाँ कुछ यूनिक नहीं लग रहा है। मेरा मानना है कि आप सब ऐसे मिलोगे ना ही रहेंगे। ना अपना टाइम वेस्ट ना करें हैं, टाइम वेस्ट होता है, पैसे खराब होते हैं और लाइफ भी खराब होती है अपनी। कोई वैल्यू तो नहीं। 8,000 9,000 की नौकरी करने के लिए ये बीटेक कोई तो क्या लोगों से करना चाहते हैं जो ITI वाले बच्चे हैं? उनसे मैं यही कहना चाहूँगा कि आने वाले टाइम में जो बच्चे हमको मिले, अगर कोई पूछता है कि मैं आगे ये करना चाहता हूँ, वो करना चाहता हूँ, ITI करना चाहता हूँ या डिप्लोमा करना चाहता हूँ, उसको साफ इनकार कर दे, बिल्कुल मना कर दे कि ये रास्ता ही गलत है, इसमें कुछ खास नहीं होता। 7 से 8,000 प्रोवाइड कराई जाती है, जिसमें तुम्हारा खर्चा भी नहीं निकलेगा, ना तुम रूम का रेंट दे पाओगे, ना ही तुम उसमें आगे बढ़ नहीं पाओगे कभी भी। यार वही वाली बात होगी, नंगा नहाएगा क्या, नहीं छोड़ेगा क्या, 7-8 में क्या। चलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, इतना बड़ा इंटरव्यू दिए रोजगार मेले पे। बहुत सारी कंपनी आई है, कंपनियाँ तो आई है, लेकिन यहाँ पर सैलरी का कुछ मज़ा नहीं आ रहा है। यहाँ पे 10 से 12,000 रुपये मात्र सैलरी बनाई जा रही है। बोलो और बोलो। जो तमाम बड़ी कंपनियों के बारे में बताया गया था, हाँ। कंपनी आई भी नहीं है यहाँ पर। कुछ आगरा में कंपनी आई है, ज़्यादातर कोटक महिंद्रा बैंक, मतलब बैंक से रिलेटेड कंपनी आई है यहाँ पर। तो कुल मिलाकर मेरे को तो यहाँ बिल्कुल मज़ा नहीं आया। मैं बहुत दूर से आया था यहाँ पर, बहुत आस लेके आया था। कम से कम 2,000 रुपये खर्च हो चुके हैं और एक रात की नींद भी खराब हो चुकी है। सही बोल रहे हैं। तो आगे बंदों से क्या करना चाहते हैं? जो टाइम वेस्ट कर रही है टोटल, और जो बच्चे ITI पॉलिटेक्निक वगैरह कर रहे हैं वो सब गलत कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। वो आए या ना आए कैंपस में, आप टेक्निकल लाइन में ना बढ़ के कुछ अपना सीखे, उसमें बहुत ज़्यादा बेटर होगा, मेरा ये मानना है। चलिए धन्यवाद। आप मैं तो आगे यही करने वाला हूँ, इस लाइन को छोड़ने वाला हूँ, क्योंकि मेरे को अभी तक कोई मेला में कोई जॉब नहीं मिली है। अब तक कम से कम मैं 7 से 8 मेले जॉब में जा चुका हूँ, जिसमें कि मेरे को बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं हो पाया हूँ कि हाँ 7-8,000 में क्या होगा। अगर कोई नोएडा बुलाता है तो बंदा क्या खाएगा, क्या बचाएगा, सही बोल रहे क्या हो, रखेगा उसमें, कुछ नहीं रखेगा। तो देखिए इतने रोजगार मेले में आए हैं लोग और अपना अपना स्किल को देखते हुए अपने अपने जा रहे हैं, मगर सब मिला के से निराश होकर के जा रहे हैं। टोटल बात ये है, योग अनुसार सैलरी ना है ना कंपनियां हैं, सिर्फ LIC और इंश्योरेंस ये सब की कंपनियां हैं। किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है कि मंजिलें उन्हें नहीं मिलती जिनके ख्वाब बड़े होते हैं, बल्कि मंजिलें उन्हें मिलती हैं जो जिद पर अड़े होते हैं। नौकरी आपको कभी भूखा मरने नहीं देगी, लेकिन याद रखना ये आपको कभी आगे बढ़ने नहीं देगी। जिन लोगों को अपने काम पर भरोसा होता है वह नौकरी करते हैं, और जिनको अपने आप पर भरोसा होता है वह बिजनेस करते हैं। बेशक आप नौकरी करके अपनी ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं, लेकिन ख्वाहिश पूरी करने के लिए बिजनेस ही करना होगा। ये नौकरी भी क्या चीज़ है दोस्तों, अपने ही घर जाने के लिए दूसरों से इजाज़त लेनी पड़ती है। दूसरों के पैरों में गिरकर नौकरी करने से बेहतर है कि खुद के पैरों में चलकर कुछ करने की ठान लो। और किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है कि गुलामी की जंजीरों से स्वतंत्रता की शान अच्छी, चंद रुपए की नौकरी से चाय की दुकान अच्छी। दोस्तों मैं ये नहीं कहता कि नौकरी करना बुरी बात है, लेकिन याद रखना अगर आपके सपने बड़े हैं तो नौकरी कभी भी आपके सपने पूरे नहीं कर पाएगी। अगर आपको अपने सपने पूरे करने हैं तो आपको अपना बिजनेस ही करना होगा। बिजनेस चाहे कैसा भी हो, छोटा हो या बड़ा, बिजनेस बिजनेस होता है। इंसान छोटे से बड़ा होता है।